शुक्र मैं कल जाऊं, मैं तेरी शक्ल ना देखूं जिंदगी। थैंक यू सो मच। प्लीज शक्ल ना बातों पे देखूं तेरी कायम रहना, जिंदगी भर कायम रहना इस बात पे अपनी। जितनी ठीक है? बार तेरी शक्ल जिंदगी- देख रही हूँ ना, जिंदगी मेरे को तेरी गिन आ रही है? शक्ल पे ही प्यार आ जाता है। अरे ओह शिट, ओहो। और गिन कब sad। बोला मैंने? हाँ नहीं हाँ वो तुम गिन मेरे को कब मालूम है तुम कितना स्वीट, आजकल तुम किसके साथ घूम रही हो, शुगर कोट करके कैसे बोलती हो, मेरे को मालूम है ना, तो मेरे को फर्क नहीं पड़ रहा, तुम्हें घिन आती है, मैं बहुत खुश हूँ इस बात से, मैं खुश हूँ इस बात से कि तुम्हें घिन आती है। अच्छा ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है चलो, ठीक है ठीक है ठीक है, अच्छा है, ओके प्लीज मूव आउट, ना मूव आउट। मेरे में इंटरेस्ट नहीं है। नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।